आज नींद बहुत लेट से खुली थी, इसलिए जल्दी जल्दी में सिर्फ ब्रेड ऑमलेट ही ब्रेकफास्ट में बनाना हुआ और चाय के साथ हमने एंजॉय करा। फिर लंच में मम्मी ने अपनी स्पेशलिस्ट वाली दाल बनाई थी, मिक्स्ड वेज वाली, और फिश करी के साथ हमने अपना लंच ख़त्म किया। फिर शाम को मैंने सोचा कि मैं सबके लिए गाजर का हलवा बना के एक सरप्राइज़ दूंगी, मुंह मीठा भी हो जाएगा, क्रिसमस सेलिब्रेशन भी हो जाएगा। मगर प्लान फ्लॉप हो गया क्योंकि हमारे गैस सिलेंडर से गैस लीक कर रहा था। तो क्या था, डिनर हमने स्पेशल बनाया, चाउमीन से चाइनीज़ मंगवा के।